Now we are ready to start with our second module, that is the different states of matter. So we have three, you know, the primary states of matter. हमारे पास three हैं. कौन कौन सी है? We have the gaseous state, we have the liquid state and we have the solid state. तीनों states के बारे में general characteristics हमें पता भी है. अगर मैं बात करूं शेप और वॉल्यूम की, गैसेस की कोई शेप नहीं होती एंड दे कैन ऑक्यूपाई द वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर, जिस कंटेनर में आप उसको डाल दोगे. लिक्विड्स के केस में दे टेक द शेप ऑफ द कंटेनर इन विच यू पुट द लिक्विड, बट दे हैव अ डेफिनेट वॉल्यूम. शेप उनकी डेफिनेट नहीं है, दे टेक द शेप जिस कंटेनर में आप डालोगे, बट इनकी वॉल्यूम डेफिनेट होती है. सॉलिड्स की शेप भी डेफिनेट होगी और उसकी वॉल्यूम भी डेफिनेट होगी. सेकंड, आपके गैसियस स्टेट में मॉलिक्यूल्स की फ्री मूवमेंट होती है. दे कैन रैंडमली मूव इन व्हाटएवर डायरेक्शन दे फील लाइक. ठीक है, लिक्विड स्टेट में एज कंपेयर टू द गैसेस रिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट है, बट द मूवमेंट इज फ्री व्हेन वी कंपेयर इट विद सॉलिड. सॉलिड से फ्री मूवमेंट होती है बट गैसेस से थोड़ी रिस्ट्रिक्टेड होती है. ठीक है, इन केस ऑफ सॉलिड दे हैव अ पैक्ड अरेंजमेंट. यहाँ आपकी फ्री मूवमेंट का स्कोप नहीं होता. थर्ड इंपॉर्टेंट डिफरेंस between these three states of matter, your gases possess high kinetic energy because they are moving randomly. तो इनके पास kinetic energy बहुत ज़्यादा होती है molecules की. आपकी जो liquids की kinetic energy होती है, it is higher when we compare it with solids at room temperature. ठीक है, जैसे ही हम temperature rise करेंगे, they will approach the liquid, you know, gases. इनकी काइनेटिक एनर्जी बहुत मार्केटली इंक्रीज कर जाएगी. जैसे ही आप टेम्परेचर रिड्यूस करोगे, इनकी काइनेटिक एनर्जी रिड्यूस हो जाएगी. ठीक है बच्चे, आपके जो सॉलिड्स है, दे हैव अ वेरी लो काइनेटिक एनर्जी एट लो टेम्परेचर, बट सॉलिड्स को अगर आप हीट प्रोवाइड करोगे, टेम्परेचर प्रोवाइड करोगे, दे विल हैव मार्केट इंक्रीज इन देयर काइनेटिक एनर्जी और दे विल गेट कन्वर्टेड इन टू द लिक्विड स्टेट. ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, मेल्टिंग पॉइंट. ठीक है बच्चे, लास्ट डिफरेंस बिटवीन दीज थ्री, जो बेसिक डिफरेंस हमें अभी तक पता है, गैसेस बिकॉज दे डोंट हैव अ डेफिनेट वॉल्यूम, दे टेक द वॉल्यूम ऑफ अ कंटेनर और वो रैंडमली मूव कर सकते हैं, वी कैन इजिली कंप्रेस देम. हम इसको बहुत इजिली कंप्रेस कर सकते हैं बिकॉज द इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस इज वेरी लार्ज बिटवीन द मॉलिक्यूल इन द गैसेस. In liquids, the intermolecular distance is comparatively much lower when we compare it with gases. So they are not easy to compress. And we cannot compress solids at all. है ना, solids को हम compress नहीं कर सकते, liquids को मुश्किल है because distance as compared to gases बहुत कम होता है और gases को हम easily compress कर सकते हैं. I think you might have known, you know, studied this diagram. Here on the x-axis I am having temperature, on the y-axis I am having pressure. And this type of diagram or this type of curve, when we plot temperature versus pressure, meri x-axis mein I think it is not visible, it is temperature, on the y-axis I am having pressure. So the graph between temperature and a pressure is generally called a phase diagram. Isko hum phase diagram kehte hain. So agar main starting se shuru karun, I will find three different regions here. एक brown color की region है, एक bluish है, एक purple region. They will mark three different states of matter. This grey color, you know, brown color region is your gaseous state. This purple color region is your liquid state, and this is your solid state. So you will find three different lines which will, you know, separate these three regions from one another. We will study these three different lines separately. First, we will study this line which separate a gas from a liquid. जो gas को liquid से separate करती है. इस region में अगर मैं gas से liquid वाली side जाती हूँ, this process is called the condensation. How I can condense some, you know, gas into a liquid? When I reduce the temperature, as I reduce the temperature, my gas will be condensed to my liquid form.
आई इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ माई लिक्विड, वॉट प्रोसेस इज कॉल्ड, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, वेपराइजेशन. माई लिक्विड विल गेट कन्वर्टेड इन टू अ गैस एट अ पर्टिकुलर प्रेशर. एक प्रेशर पे, एक स्पेसिफिक प्रेशर पे अगर मैं गैस को कंडेंस कर रही हूँ और गैस का टेम्परेचर रिड्यूस कर रही हूँ, वॉट आई एम डूइंग, आई एम कंडेंसिंग अ गैस इन टू लिक्विड. अगर एक पर्टिकुलर प्रेशर पे आई एम इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, आई एम चेंजिंग माई लिक्विड, आई एम वेपराइजिंग माई लिक्विड इन टू गैस. द सेकेंड लाइन विच वी जनरली इनकाउंटर इज दिस लाइन बिटवीन अ सॉलिड एंड अ लिक्विड. अगर एक पर्टिकुलर प्रेशर पे मैं लिक्विड का टेम्परेचर रिड्यूस करती हूँ, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, फ्रीजिंग. ठीक है, आई एम कन्वर्टिंग अ लिक्विड इन टू अ सॉलिड स्टेट. इफ एट अ पर्टिकुलर प्रेशर आई एम इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, वॉट आई एम डूइंग, आई एम कन्वर्टिंग अ सॉलिड इन टू अ लिक्विड एंड दिस प्रोसेस इज कॉल्ड मेल्टिंग. ठीक है बच्चे, नाउ कम्स द थर्ड लाइन विच सेपरेट्स अ सॉलिड फ्रॉम अ गैस. ठीक है, सॉलिड को गैस से सेपरेट करने वाली थर्ड लाइन पे दो प्रोसेसेस होते हैं. अगर एक पर्टिकुलर प्रेशर पे मैं टेम्परेचर को रिड्यूस करती हूँ, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड डेपोजिशन. माई गैस विल गेट कन्वर्टेड इन टू सॉलिड. इफ एट अ पर्टिकुलर प्रेशर आई एम इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, माई सॉलिड विल गेट कन्वर्टेड इन टू गैस विदाउट गेटिंग कन्वर्टेड इन टू लिक्विड. सॉलिड ने लिक्विड में कन्वर्ट होने की बजाय डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होना, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड सब्लिमेशन. ठीक है बच्चे, सो आई थिंक ये सिक्स टर्म्स आप इजिली डिफाइन कर सकते हो इफ यू नो, इफ यू मेमोराइज दिस फेस डायग्राम कि वॉट इज मेल्टिंग, वॉट इज फ्रीजिंग, वॉट इज वेपराइजेशन, वॉट इज कंडेंसेशन, सब्लिमेशन एंड डेपोजिशन. All the three lines, they join together at one point which is called the triple point. Here, your three states of matter will be present in equilibrium. Ki aapki equilibrium mein present hongi at triple point. Theek hai bachche? I think this phase diagram, you are already aware of this. So we will start today with the first state of matter, that is your gaseous state. Gaseous ki I have already covered too. Here I have again shortlisted few characteristic properties of the gases. Expandability is the first property of the gas. Gas ko aap kisi bhi container mein dal doge, wo us container ki sari volume ko occupy karegi. It can expand to the limit aap jitni bhi usko doge. Second, compressibility. Because the intermolecular distance between your gas molecule is very high, you can compress your gas. Third, diffusibility. आप गैस के मिक्सचर को जैसे ही मिक्स करोगे, you are mixing a oxygen with a nitrogen. Within a fraction of second, आपने दोनों गैसेस एक कंटेनर में डाली है. अगर किसी भी उस कंटेनर के किसी भी पार्ट से आप सैंपल लेते हो, यू विल फाइंड कि बोथ गैसेस विल बी प्रेजेंट इन इक्वल रेशियो. इक्वल रेशियो में वो वे मिक्स हो जाएंगी, मतलब योर मॉलिक्यूल्स कैन इजिली डिफ्यूज हेयर एंड देयर. द थर्ड फोर्थ इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक इज प्रेशर. बिकॉज योर मॉलिक्यूल्स आर मूविंग रैंडमली, दे आर यू नो इंटरैक्टिंग विद वन अनदर, दे आर कोलाइडिंग विद वन अनदर एंड दे आर ऑल्सो कोलाइडिंग विद द वॉल्स ऑफ द कंटेनर जिसमें आपने अपने गैसेस को स्टोर किया. क्योंकि वो कोलाइड कर रही हैं, दे आर एक्सर्टिंग सम प्रेशर ऑन द सर्फेस ऑफ योर कंटेनर वॉल्स. तो जब भी आप गैसेस को ट्रीट यू नो हैंडल करोगे, यू विल ऑलवेज इनकाउंटर दैट योर गैसेस कैन एक्सर्ट प्रेशर. आपकी गैसेस हमेशा प्रेशर एक्सर्ट करेंगे. एंड लास्ट इज योर हीट इफेक्ट. जैसे ही आप हीट प्रोवाइड करोगे अपने गैसेस को, उनकी रैंडम मूवमेंट जो है, काइनेटिक एनर्जी है, वो मार्केटली इंक्रीज हो जाएगी. एंड एज यू रिड्यूस द टेम्परेचर, द काइनेटिक एनर्जी मार्केटली गेट रिड्यूस्ड. उनकी रैंडम मूवमेंट जो है वो रिड्यूस हो जाएगी. The most important part in your gaseous state is the different laws which basically governs your gases. Here you can find there are 9 laws and I'm very hopeful ki you have studied most of them. I think you have studied all of them.
एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इन लॉज के ऊपर नोट लिखना आ जाता है एंड इट इज़ द मोस्ट यू नो द ईजिएस्ट क्वेश्चन विच यू कैन फेस इन योर स्टेट्स ऑफ मैटर. सो वी हैव 9 लॉज विच बेसिकली गवर्न्स योर द गैसेस स्टेट. द फर्स्ट लॉ इज योर बॉयल्स लॉ. अगर आप वन बाय वन इन लॉज को स्टडी करें तो फर्स्ट लॉ जो आपका है दैट इज योर बॉयल्स लॉ. बॉयल्स लॉ क्या स्टेट करता है? इट स्टेट्स दैट द वॉल्यूम ऑफ द गैस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर. जो आपकी गैस की वॉल्यूम है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आपके प्रेशर पे अंडर द कंडीशन ऑफ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. और मैथमेटिकली यू कैन राइट योर वॉल्यूम इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर वेन यू कीप टेम्परेचर कॉन्स्टेंट. दिस इज योर बॉयल्स लॉ. दैट मीन्स जैसे ही आप प्रेशर को इंक्रीज करोगे आपकी जो वॉल्यूम है गैस की वो रिड्यूस हो जाएगी और विज अविस यू कैन से द अदर वे राउंड टू. ठीक है बच्चे. सो व्हेन यू रिमूव द प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट, आप जब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन रिड्यूस रिमूव करते हो आप कोई कॉन्स्टेंट इंट्रोड्यूस करते हो, हियर द कॉन्स्टेंट इज के, योर इक्वेशन बिकम्स लाइक दिस. Or you can write PV is equal to K, where K is your proportionality constant. Whenever you write the Boyle's law, always give in bracket that your temperature is constant, because this is the only condition agar aapne Boyle's law apna follow karwana hai. The second law is your Charles law. The second law is the Charles law. It states that the volume of a gas, gas ki jo volume hai, it is directly, proportional to temperature. And what's the condition? Your pressure has to be constant. Aapka pressure jo hai, wo constant rehna chahiye. Again, when you remove the proportionality sign, you add one constant. Or V by T is equal to K. And in bracket you will write P is constant. This is your Charles law. Now the third law is your combined gas law. Combined gas law naam hi bata raha hai. It has combined your Boyle's law and Charles law. Your Boyle's law states that your volume is inversely proportional to pressure. Charles law states that volume is directly proportional to temperature. If you combine these two, your volume is directly proportional to temperature and inversely to, pressure. Or you remove this, sign of proportionality and you will introduce a constant. आप एक कॉन्स्टेंट इंट्रोड्यूस करते. ठीक है बच्चे. दिस इज योर कंबाइंड गैस लॉ. इट स्टेट्स दैट द वॉल्यूम ऑफ द फिक्स्ड मास ऑफ गैस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू प्रेशर एंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एब्सोल्यूट टेम्परेचर. वी हैव कवर्ड द बॉयल्स लॉ, वी हैव कवर्ड द चार्ल्स लॉ एंड थर्ड वी हैव कवर्ड द कंबाइंड गैस लॉ. नाउ द नेक्स्ट लॉ इज गे लुसैक्स लॉ. Gay-Lussac's law or the pressure temperature law. It states that the pressure of the gas is directly proportional to absolute temperature at a constant volume. हमने volume और pressure को relate कर दिया in the Boyle's law. हमने volume and temperature को relate कर दिया in the Charles law. अब बचे क्या? मेरा pressure और temperature. प्रेशर और टेम्परेचर एक दूसरे के डायरेक्टली रिलेटेड है. द कंडीशन इज वेन द वॉल्यूम इज constant. So mathematically my pressure is directly proportional to T when my V is constant. This is my Gay-Lussac's law. ठीक है बच्चे. The next law is Avogadro's law. अब next law, fifth law है मेरा Avogadro's law. It states that under the condition of constant pressure and temperature, जब मेरा प्रेशर और टेम्परेचर कॉन्स्टेंट है, वॉल्यूम ऑफ द गैस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द गैस. सॉरी, व्हेन माय प्रेशर एंड टेम्परेचर इज कॉन्स्टेंट,
मेरे गैस की वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कितने नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स आर प्रेजेंट. सो माय वी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एन, वेयर एन इज माय नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द गैस मॉलिक्यूल्स. व्हेन माय पी एंड टी इज कांस्टेंट, दिस इज माय एवोगाड्रोस लॉ. बहुत सिंपल है बच्चे, मेमोराइज क्या करना है कि किसके और किसके बीच में रिलेशन है, रेस्ट ऑल द फैक्टर्स आर कांस्टेंट. ठीक है बच्चे, कमिंग टू द सिक्स्थ एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट लॉ विच इज द यूनिवर्सल गैस लॉ. यूनिवर्सल गैस लॉ क्या स्टेट करता है, इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बॉयल्स, चार्ल्स एंड एवोगाड्रोस लॉ, इन तीनों को कंबाइन कर देना है. माई बॉयल्स लॉ स्टेट्स दैट माई वॉल्यूम इज inversely proportional to pressure. My Charles law states that volume is directly proportional to temperature. My Avogadro's law states that volume is directly proportional to number of moles of your gas molecule. So when I combine these three, इन तीनों को मैंने जब combine कर दिया, my volume is directly proportional to NT upon P. And when this proportionality sign is removed, I added one constant, which is called the gas constant, NT upon P, or PV is equal to NRT. This is your universal gas law. Where P is your pressure, V is your volume, N is the number of moles of your gas, R is the gas constant, and T is your temperature. This is your universal gas law, or it is also called the ideal gas law, because only ideal gases basically follow this law. Ideal or real ka difference, I hope you people understand. Ideal mein hum kafi conditions jo hain wo ignore kar dete hain jo present situation mein hoti hain. Ideal mein hum kehte hain har molecule individually exist karta hai. Cohesive forces are equal to the adhesive forces. Na koi heat absorb ho rahi hai, na evolve ho rahi hai. Jo ideal situations hai, perfect conditions hai, unko hum ideal gases, matlab ideal situations bol dete hain, or here we can call them the ideal gases. Theek hai? To jo ideal gases hai, they basically follow this law. And this law is called the universal gas law or the ideal gas law. Up now, as I know ki most of my gases are deviating from this law, they are not following the ideal behavior, they are nothing but the real gases. Wo ideal gases na hoke, wo real gases hain. In those cases, jo deviation hongi meri is law se, that will be included in some another equation which is called the van der Waal equation for real gases. ये इक्वेशन जो है ये बेसिकली यूनिवर्सल गैस लॉ से ही डराइव हुई है, उसी की मॉडिफिकेशन है. बट जो यूनिवर्सल गैस लॉ है ये मेरी सिर्फ आइडियल गैसेस फॉलो करती हैं. टू इंक्लूड द करेक्शन फैक्टर्स जो रियल गैसेस फेस करती हैं, वो करेक्शन फैक्टर्स जब मैं इंट्रोड्यूस कर दूंगी, दे विल चेंज द यूनिवर्सल गैस लॉ. और यूनिवर्सल गैस लॉ की जगह हमें जो इक्वेशन मिलेगी, दैट विल बी कॉल्ड द वैन डर वाल इक्वेशन फॉर रियल गैसेस. सो कमिंग टू माय सेवेंथ इक्वेशन विच इज वैन डर वाल इक्वेशन फॉर रियल गैसेस. मेरा यूनिवर्सल गैस लॉ मुझे क्या इक्वेशन देता है, वो देता है पी वी इज इक्वल टू एन आर टी. ये इक्वेशन थी जो मेरा यूनिवर्सल गैस लॉ थी. Here I have two factors. One is pressure and second is volume. इसी equation में when I introduce a pressure correction factor and a volume correction factor, this equation will get converted into the van der Waal equation. ठीक है बच्चे? So that means I have to include two correction factors here. First correction factor जो मैं introduce करूँगी, that will be my volume correction. फर्स्ट फैक्टर जो मैं इंट्रोड्यूस करूंगी, दैट विल बी द वॉल्यूम करेक्शन. ठीक है बच्चे? अब वॉल्यूम के केस में, आइडियल गैसेस में हम क्या अज्यूम कर लेते हैं, मैं क्या अज्यूम कर लेती हूँ कि आइडियल गैस के केस में द वॉल्यूम ऑफ माय कंटेनर इज द वॉल्यूम ऑफ माय गैस.
उसमें मैं ये अज्यूम कर लेती हूँ कि जो मेरा गैस का मॉलिक्यूल है उसकी इनहेरेंट कोई वॉल्यूम नहीं है, ठीक है। एक कंटेनर में जिसमें मैंने अपने 100 गैस मॉलिक्यूल्स इंक्लूड करे, तो वॉल्यूम जो मेरी गैस की है दैट इज द वॉल्यूम ऑफ माय कंटेनर। बट इन रियल सिचुएशन हर गैस का मॉलिक्यूल इज अ रिजिड मॉलिक्यूल, उसकी खुद की एक स्पेसिफिक वॉल्यूम होती है। सो इन दिस इक्वेशन आई हैव टू यू नो सब्ट्रैक्ट समथिंग फ्रॉम दिस वी, ताकि मैं आइडेंटिफाई कर सकूं द वॉल्यूम इन विच माई गैस मॉलिक्यूल्स आर प्रेजेंट। वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर जो मैं अज्यूम कर रही थी आइडल के केस में, वॉल्यूम ऑफ द गैस माइनस सम फैक्टर, एंड दिस फैक्टर इज नथिंग बट द वॉल्यूम ऑफ माई रिजिड गैस मॉलिक्यूल जो मैंने निग्लेक्ट कर दी थी आइडियल गैस में। इसको माइनस करूंगी तभी मुझे एक्चुअल वॉल्यूम मिलेगी जिसमें मेरे गैस मॉलिक्यूल्स मूव कर पा रहे हैं। सो दिस इज माई वॉल्यूम करेक्शन। द सेकेंड करेक्शन विच आई विल इंक्लूड इन द यूनिवर्सल गैस लॉ इज द प्रेशर करेक्शन। सेकेंड करेक्शन जो मैं लगाऊंगी दैट विल बी द प्रेशर करेक्शन। प्रेशर के केस में इफ आई अज्यूम अ केस आई हैव अ कंटेनर जिसमें मेरा एक गैस मॉलिक्यूल सेंटर में प्रेजेंट है, ठीक है। जो वो सेंटर में प्रेजेंट है बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ अदर गैस मॉलिक्यूल्स अराउंड इट, इट विल हैव मतलब वो इनकाउंटर करता होगा सिमिलर प्रेशर फ्रॉम ऑल द साइड्स। हर जगह से उससे सिमिलर प्रेशर मिल रहा है क्योंकि उस मॉलिक्यूल के आसपास बाकी मॉलिक्यूल्स हैं जो उस पे प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं। सो द ओवरऑल प्रेशर ऑन द मॉलिक्यूल इज जीरो, ठीक है। अब कंसिडर अ मॉलिक्यूल विच इज प्रेजेंट हेयर नियर टू द वॉल ऑफ माई कंटेनर। Here the number of molecule present on this side are much much more as compared to the number of molecules present on the other side. So here my molecule will have some extra pressure from this side which is not getting nullified because of the presence of the molecules on the other side. So जो मेरा pressure इस molecule में net zero हो गया था वो यहाँ balance नहीं हो पा रहा, तो कुछ प्रेशर है एक्स्ट्रा जो मेरे मॉलिक्यूल फेस कर रहे हैं नियर टू द वॉल्स ऑफ द कंटेनर। सो इन द प्रेशर करेक्शन व्हाट आई कैन से, आई विल इंक्लूड सम फैक्टर और आई विल ऐड सम फैक्टर ओवर हियर, एंड दैट फैक्टर विल बी ए एन स्क्वायर अपॉन वी स्क्वायर, ए एन स्क्वायर अपॉन वी स्क्वायर। हाउ दिस थिंग कम्स ओवर हियर, इफ आई कंसिडर दैट पी इज द एक्चुअल प्रेशर, अगर मैं कंसिडर करती हूँ कि पी जो है वो एक्चुअल प्रेशर है गैस का, ठीक है बच्चे। पी आइडियल जो है, जो पी आइडियल है इट इज द प्रेशर ऑफ द गैस, ये प्रेशर है गैस का। एंड पी सी एफ इज द करेक्शन फैक्टर ऑफ द प्रेशर, ठीक है। क्यों करेक्शन फैक्टर एक्ट किया, और यू कैन से कि व्हाई द एक्चुअल प्रेशर इज डिफरेंट फ्रॉम पी आइडियल, बिकॉज आई हैव समराइज्ड इट हियर इन योर डायग्राम कि सेंटर वाला पार्टिकल एज कंपेयर टू द पार्टिकल प्रेजेंट इन द सरफेस इज फेसिंग अ डिफरेंट अमाउंट ऑफ प्रेशर, ठीक है। सेंटर में अलग तरह का प्रेशर एक्सर्ट हो रहा है, बाउंड्री पे अलग तरह का प्रेशर एक्सर्ट हो रहा है। सो द एक्चुअल प्रेशर ऑफ द गैस which is P is different from P ideal, and the difference between these two is by the factor of PCF, जिसको हम कह देते हैं correction factor of the pressure. So the actual pressure is my P ideal, जो मैंने assume किया था in case of my universal gas law, plus my PCF. उसमें मैं करेक्शन फैक्टर इंक्लूड कर रही हूं क्योंकि मेरी सरफेस पे पार्टिकल, सॉरी नेगेटिव, आई एम सो सॉरी, आई एम डिलीटिंग दिस पर्टिकुलर थिंग। पी आइडियल माइनस पीसीएफ,
Why this correction factor is included over here? Because there is difference in the pressure exerted on the molecule when it is present in the bulk and second when it is present on the surface or it is present near the wall. So my total pressure or actual pressure is equal to P ideal, जो ideal gas का pressure होना चाहिए minus some correction factor. ठीक है, और वी कैन से द पी आइडियल इज इक्वल टू पी प्लस माय पीसीएफ. ये हम कह सकते हैं कि जो एक्चुअल प्रेशर है उसमें कुछ ऐड करना पड़ेगा, हमें करेक्शन फैक्टर कुछ ऐड करना पड़ेगा. नाउ पीसीएफ बेसिकली डिपेंड्स ऑन द कंसंट्रेशन ऑफ द मॉलिक्यूल प्रेजेंट इन द मिडल ऑफ द कंटेनर. ये किस पे डिपेंडेंट होगा, क्या कंसंट्रेशन है मॉलिक्यूल्स की जो मिडल ऑफ कंटेनर में प्रेजेंट है, एज वेल एज दोस अबाउट टू हिट द वेसल. एक तो जो सेंटर में प्रेजेंट है और जो मेरी वेसल की वॉल्स को हिट करने वाले हैं, उन दोनों की मॉलिक्यूलर कंसंट्रेशन पे मेरी पीसीएफ डिपेंडेंट होगी. सो आई कैन से दैट पीसीएफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू यू नो कंसंट्रेशन ऑफ द मॉलिक्यूल विच इज प्रेजेंट इन द सेंटर बल्क विच इज सी ए मल्टीप्लाइड बाय द कंसंट्रेशन विच इज अबाउट टू हिट योर वॉल. और यू कैन राइट एन अपॉन वी नंबर ऑफ मोल्स डिवाइडेड बाय द वॉल्यूम ऑफ द फर्स्ट मल्टीप्लाइड बाय एन अपॉन वी नंबर ऑफ मोल्स डिवाइडेड बाय द वॉल्यूम. और यू कैन से इट इज एन स्क्वायर अपॉन वी पी सी एफ. एंड व्हेन यू कन्वर्ट दिस प्रोपोर्शनैलिटी साइन, आप क्या करोगे, पी सी एफ is equal to a n raised to the power 2 upon v raised to the power 2. And you have included jo pressure correction hai, aapne jo p ideal found kiya hai, you have added some value into it. Aur ye value kaise hai, ye maine aapko bata diya. This is nothing but p correction. This p correction include the अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल्स और द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो आपके सेंटर में प्रेजेंट है और जो हिट करने वाले हैं, उन दोनों को इंक्लूड किया है. इन शॉर्ट, इन योर यूनिवर्सल गैस लॉ यू हैव इंक्लूडेड टू करेक्शन. वन इज योर वॉल्यूम करेक्शन, सेकेंड इज योर प्रेशर करेक्शन. इन वॉल्यूम करेक्शन यू हैव रिड्यूस्ड समथिंग फ्रॉम द टोटल वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर. ये जो रिडक्शन है इन द फॉर्म ऑफ बी, ये क्या है, ये है आपके मॉलिक्यूल्स की वॉल्यूम जो आपने आइडियल गैस में इग्नोर कर दी थी, उसको आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो. प्रेशर करेक्शन में बिकॉज जो वॉल्स पे स्ट्राइक कर रहे हैं मॉलिक्यूल, दे आर फेसिंग सम डिफरेंट काइंड ऑफ प्रेशर एज कम्पेयर टू द मॉलिक्यूल्स विच आर प्रेजेंट इन द बल्क ऑफ योर कंटेनर. सो यू आर एडिंग वन करेक्शन फैक्टर विच इज योर प्रेशर करेक्शन फैक्टर. इन दोनों को जब आप इस इक्वेशन में डालोगे, देन यू विल हैव योर वैन डर वाल इक्वेशन फॉर रियल गैसेस. सो इफ वी रीराइट दिस इक्वेशन, द इक्वेशन विल बिकम पी प्लस ए एन रेस टू द पावर 2 अपॉन वी रेस टू द पावर 2 मल्टीप्लाइड बाय वी माइनस एन बी. व्हेन वी आर टेकिंग नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द गैस, व्हेन वी आर टेकिंग ओनली वन मोल, एन विल बी इक्वल टू 1. यू कैन इग्नोर दैट. It will be equal to nRT. This is your van der Waal equation for real gases. आपने इसमें दोनों correction factors लगा दिए जो ideal, real और ideal gases को separate करते थे. जो आपने assumption ideal gases को define करने में लगाई थी, वो factors आपने इन real gases में include कर दिए. ठीक है बच्चे? So this is your van der Waals equation for real gases. Coming to the next law, it is the Dalton's law of partial pressure. It is a very simple law. It states that the total pressure exerted by the ideal gas mixture is equal to the sum of partial pressure exerted by individual ideal gas present in the system. Total gas ka pressure, mixture ka pressure किसके बराबर में होगा, सम ऑफ पार्शियल प्रेशर इंडिविजुअल गैस का जब वो आइडली प्रेजेंट होती हैं अलोन.
ठीक है। पार्शियल प्रेशर क्या चीज होती है ऑफ द गैस, ये हमने पहले भी डिफाइन की थी इन केस ऑफ लिक्विड्स टू। पार्शियल प्रेशर क्या होता है, इन अ मिक्सचर इज अ प्रेशर एक्सर्टेड बाय इट व्हेन इट इज प्रेजेंट अलोन एट अ सिमिलर टेम्परेचर एंड प्रेशर कंडीशन एज दैट इन द मिक्सचर। अलोन वो कितना प्रेशर एक्सर्ट करती है, दैट इज इट्स पार्शियल प्रेशर। और कलेक्टिव प्रेशर किसके बराबर होगा, हर गैस का इंडिविजुअल पार्शियल प्रेशर उसके बराबर। दिस इज योर डाल्टन्स लॉ एंड द लास्ट लॉ इज योर ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन। ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन स्टेट्स दैट अंडर डेफिनेट कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर, एक डेफिनेट कंडीशन जब आप टेम्परेचर और प्रेशर की डिफाइन कर देते हो, द रेट ऑफ डिफ्यूजन ऑफ गैसेस बियर एन इनवर्स रिलेशनशिप विद स्क्वेयर रूट ऑफ देयर मॉलिक्यूलर मास। किस रेट पे आपकी गैसेस डिफ्यूज होंगी, दे विल हैव एन इनवर्स रिलेशनशिप विद स्क्वेयर रूट ऑफ मॉलिक्यूलर मास। जितना मॉलिक्यूलर मास आपकी ड्रग का ज्यादा होगा, आपके मॉलिक्यूल का ज्यादा होगा, आपकी गैस का ज्यादा होगा, उतना स्लोली वो डिफ्यूज करेगी। यू कैन से द बिगर द मॉलिक्यूलर मास ऑफ योर गैस मॉलिक्यूल, द स्लोअर विल बी इट्स रेट ऑफ डिफ्यूजन, उतनी स्लोली वो डिफ्यूज करेगी। अगर मैथमेटिकली मैं इसको देती हूँ, योर म्यू इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ अंडर रूट ऑफ 3RT/m। दिस इज योर ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन। और यू कैन रिप्लेस इट विद यू नो डेंसिटी टू, इट कैन बी रिटन एज म्यू इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 3P/d। ठीक है बच्चे, ये कैसे आई आपकी, आर टी की जगह पे आप पी वी लिख सकते हो फ्रॉम द यूनिवर्सल गैस लॉ। यू कैन राइट इस इक्वेशन को अंडर रूट 3PV लिख सकते हो एंड दिस कैन बी रिटन एज वी इन टू डी बिकॉज योर डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम। योर डी इज इक्वल टू mass upon volume, or you can say mass is equal to d multiplied by v. So v and v get nullified and you will get this equation. ठीक है बच्चे, जितना आपके मॉलिक्यूल का यू नो गैस का मॉलिक्यूलर मास बड़ा होगा, उतनी गैस की रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है वो स्लोअर होगी। ठीक है, आई होप दिस मच इज क्लियर टू यू।